Good morning everyone and welcome to the class. We have started second chapter in history and the name of the chapter is From Hunting Garden to Growing Food. And under this chapter we have seen that the hunter gatherers who used to live around 20 lakh years ago, these hunter and gatherers used to move from one place to another. There were so many reasons for their movement, like they were in search of food. They have to keep moving, because if they stay at one place for a longer time, then all the whatever animal and food resources are there in that place, that would have been eaten up. Then they will have to move from one place to another. Then in search of water, they kept moving. Then many times the animals are on move, because they are in search of their food. If a herbivorous animal is there, then it will be in search of grass and leaves. If the carnivorous animal is there, then it will be in search of prey, its prey. So when the animals are on move, then the human beings are also on the move, because their life was dependent on the animals. And many times it also happened that the fruits and whatever edible items were there in the plant, that was seasonal in nature. So agar ek season mein wo kisi jagah pe reh gaye to phir dusre season mein unko dusri jagah jana padta tha. And we have also seen ki what are the sources through which we know about the people, earliest people, the people who are called hunters and gatherers. So the most important source is tools. The tools were made up of stones, wood and bones, and we also see that the earliest human being were the tools were very much useful for these earliest human beings. They used tools for many purposes, like they used it to cut meat and bone, then scrape barks, and skins of the animal, then for chopping fruit and roots. The tools were also used for hunting the animals, like they were spear hote the, arrows hote the, unke saath wo hunting mein bhi wo unko help karta tha. To is tarah se hum dekhte hain ki वुड काटने के लिए, ये सब के लिए टूल्स वो बनाते थे. तो इन टू जब आर्कियोलॉजिस्ट ने एक्सकेवेशन किया तो ये सारे टूल्स हमें नीचे के लेवल पे मिले हैं, और इससे हमें उस समय के लाइफ के बारे में बहुत सारी बातें पता चलती हैं. अब हमने ये भी डिस्कस किया था कि रहने के लिए वो कौन सी प्लेस चूज करते थे. तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो उनका नीड होता था रहने के प्लेस के लिए, कि पानी, वाटर का सोर्स होना चाहिए. जैसे रिवर है, स्ट्रीम है, लेक है, जहाँ पर होते थे वहीं पर लोग ज़्यादातर रहना पसंद करते थे. और इसके अलावा जहाँ पर अच्छे क्वालिटी के स्टोन मिलते थे ताकि अच्छे क्वालिटी के टूल्स बन सके, वहाँ पर भी लोग रहना प्रेफर करते थे. और इसमें हमने तीन मेन लोकेशंस की बात की थी. भीम बेट का वही जगह हुई जो कि नर्मदा नदी के किनारे की प्लेस है, जिसको हमने फर्स्ट चैप्टर में देखा था कि जो अर्लीस्ट ह्यूमन बींग्स थे, जो हंटर गैदरर्स थे, वो नर्मदा नदी के किनारे रहते थे. ठीक है, भीम बेट का, हंस की और थर्ड वन इज दैट कनू केव्स. तो इसमें हम देखते हैं कि भीम बेट का जो है वो आज के समय में एमपी में है, हंस की जो है वो कर्नाटका में, और कनू केव्स जो है वो आंध्र प्रदेश में. ठीक है, तो ये जो है ये इम्पोर्टेंट प्लेसेस थे. अब इसके बाद हम और भी देखते हैं कि जो लोग इन जगहों पर जो रह रहे थे, तो यहाँ पर वो कैसे रहते थे. दे यूज टू लिव इन नेचुरल केव्स, रॉक शेल्टर, नेचुरल केव्स, उसमें ही रहते थे. और ये नेचुरल केव्स उनको एक्सट्रीम वेदर कंडीशन से बचाते थे, लाइक ठंडक है, गर्मी है, रेनी सीजन है, विंडी है, तो इस तरह के जो वेदर कंडीशंस होते हैं उससे इनका प्रोटेक्शन होता है.
ठीक है। और केव्स में हमें पेंटिंग्स भी देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश में और कुछ उत्तर प्रदेश में भी कुछ ऐसे केव्स हैं, नेचुरल केव्स हैं जहाँ पर कि रॉक पेंटिंग देखने के लिए हमें मिले हैं, जो कि अर्लीस्ट ह्यूमन बींग्स ने जिसको कि बनाया था है? और वी हैव ऑल्सो सीन दैट पीपल न्यू अबाउट फायर ऑल्सो एट दैट टाइम, जिस समय की हम बात कर रहे हैं, जब लोग हंटर एंड गैदरर्स हुआ करते थे, जिसको हम पैलियोलिथिक पीरियड, हमने कल बात की थी कि उस पीरियड को हम पैलियोलिथिक पीरियड कहते हैं, तो उस समय में पीपल वर अवेयर ऑफ द यूज ऑफ फायर ऑल्सो। और जैसे कि हमें एसेस मिले हैं, ट्रेसेस ऑफ एसेस मिले हैं, कहाँ से, कर्नूल केव्स, जो कि बताता है कि यहाँ पर फायर यूज होता था उस समय, और फायर का यूज कई सारे थे, लाइक सोर्स ऑफ लाइट तो था ही, मीट रोस्ट करने के लिए, फिर एनिमल्स को डराने के लिए, भगाने के लिए भी वो यूज होता था, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया था, अब हम देखेंगे कि कैसे हम डिफरेंट पीरियड्स में बांट सकते हैं ह्यूमन हिस्ट्री को, ठीक है। तो आई टोल्ड यू यस्टरडे आल्सो कि जिस पीरियड को हम अभी पढ़ रहे हैं, जिसको हम कह रहे हैं, जिसमें पीपल यूज टू बी हंटर्स एंड गैदरर्स, इस पीरियड को क्या कहते हैं, इस पीरियड को कहते हैं पैलियोलिथिक। ठीक है, ये इस पीरियड को हम कहते हैं पैलियोलिथिक। ये पैलियोलिथिक पीरियड जो है, अगर हम पहले लिखे देखें तो ये दो वर्ड से मिलकर के बना है, एक है पहले पैलियो पैलियो प्लस लिखे। पैलियो का मतलब क्या हुआ, पैलियो का मतलब हुआ ओल्ड, ठीक है। ये जो है वो ग्रीक वर्ड है, ये दोनों ग्रीक वर्ड है, दीज आर ग्रीक वर्ड्स। इसका मतलब होता है ओल्ड, और लिथिक का मतलब होता है स्टोन, ओल्ड स्टोन एज इसको हम कहते हैं, ठीक है। तो जो नेम है उससे से हम समझ में आते हैं कि जैसे हमने देखा अभी कि जो आर्कियोलॉजिस्ट ने जब एक्सकवेट किया तो उन्हें स्टोन के टूल्स मिले हैं या खुदाई करने में, तो ये जो स्टोन के टूल्स मिले हैं ये इंडिकेट करते हैं इस पैलियोलिथिक पीरियड, ठीक है। और ये जो पीरियड है वो एक्सटेंड करता है फ्रॉम 2 मिलियन ईयर्स अगो टू अबाउट 12,000 ईयर्स, बात को कहा था कि जो पैलियोलिथिक पीरियड की स्टार्टिंग हुई है वो आज से 20 लाख ईयर्स अगो हुआ है, यानी कि 2 मिलियन मिलियन ईयर्स अगो से लेकर के 12,000 ईयर्स, ठीक है। तो फ्रॉम 2 मिलियन ईयर्स अगो टू 12,000 ईयर्स अगो, तो 20 लाख, 2 मिलियन मतलब 20 लाख, 20 लाख ईयर्स पहले से लेकर के 12,000 साल के बीच का जो समय है उसको ही हम लोग पैलियोलिथिक पीरियड कहते हैं। ये बहुत ही लंबा टाइम है, कैन जस्ट इमेजिन कि 20 लाख साल पहले से लेकर के 12,000 साल पहले तक का समय,
तो ये बहुत ही लंबा समय है। इस पूरे की पूरी लंबे समय को हम पैलियोलिथिक पीरियड कह रहे हैं। अब इस पैलियोलिथिक पीरियड को भी हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। इस पूरी के पूरे पैलियोलिथिक पीरियड को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। अपर पैलियोलिथिक पीरियड, मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड लोअर पैलियोलिथिक पीरियड, मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड एंड अपर पैलियोलिथिक। ठीक है, तो जो सबसे पुराना पीरियड है पैलियोलिथिक में वो लोअर है, सबसे पुराना सबसे नीचे है ना। मैंने बताया है कि जो भी सिविलाइजेशन हमसे पहले के सिविलाइजेशन जितने भी थे वो हमसे नीचे है, उसका जो लेयर है वो अर्थ में हमसे नीचे है, और जो सबसे पुराना है उसका लेयर अर्थ में सबसे नीचे है, वो लोअर एकदम लोएस्ट है। इसलिए इसको जो सबसे पुराना वाला पैलियोलिथिक पीरियड है उसको हम लोअर कह रहे हैं, उसके बाद वाले को मिडिल कह रहे हैं, उसके बाद वाले को अपर कह रहे हैं। ठीक है, तो लोअर मिडिल एंड अपर। ठीक है, लोअर पैलियोलिथिक पीरियड, मिडिल पैलियोलिथिक पीरियड एंड अपर पैलियोलिथिक पीरियड। और ये जो पूरा का पूरा टाइम है आज से 20 लाख ईयर्स अगो से लेकर के 12,000 साल पहले तक का जो समय है वो ह्यूमन हिस्ट्री का 99% ऑफ द टाइम वो कवर करता है। ठीक है, इसके अलावे का जो समय है वो सिर्फ और सिर्फ 1% है, बाकी का 99% जो है वो पूरा का पूरा ह्यूमन हिस्ट्री का 99% ये पीरियड है। ठीक है, तो अब हम लोग आगे देखेंगे कि जब आज से 12,000 ईयर्स अगो क्या होता है कि कुछ एनवायरमेंटल चेंजेस स्टार्ट होते हैं, और ये चलता है, ये पीरियड चलता है, ये जो चेंजेस आने का जो स्टार्टिंग होता है एनवायरमेंट में वो 12,000 ईयर्स अगो से लेकर के 10,000 ईयर्स अगो तक चलता है। और इस पीरियड को हम क्या कहते हैं, इस पीरियड को हम कहते हैं मेसोलिथिक पीरियड, जिसमें कि एनवायरमेंट में बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, 12,000 ईयर्स अगो से 10,000 ईयर्स अगो के जो बीच का जो समय है इसको हम मेसोलिथिक पीरियड कहते हैं, या इसको हम मिडिल स्टोन एज भी कहते हैं, क्योंकि इसमें हम फिर वही देखेंगे कि जो मेसोलिथिक है ये भी एक ग्रीक वर्ड मीसो से बना है, मीसो एंड लिथिक, लिथिक का मतलब वही स्टोन हुआ और मीसो का मतलब हुआ मिडिल, तो इसको हम मिडिल स्टोन एज के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, मेसोलिथिक पीरियड इज ऑल्सो नोन एज मिडिल स्टोन एज। ओके, सो वी सी कि जो मेसोलिथिक पीरियड था उस समय टूल्स भी जो थे वो थोड़े डिफरेंट थे। एक तो एनवायरनमेंट में चेंज आ रहा था, सबसे जो इसका खास जो फीचर है
वो यही है कि एनवायरमेंट वॉज चेंजिंग, सो मेनी चेंजेस आर कमिंग इन द वर कमिंग इन द एनवायरमेंट. अदर देन दिस वी सी कि जो टूल्स थे उस वो भी बहुत ही अलग तरह के होने लगे थे, छोटे होते थे और इन टूल्स को माइक्रो लीव्स कहते हैं. ये जो टूल्स इस समय मेसोलिथिक पीरियड के समय के टूल्स बने उनको क्या कहा जाता है, उनको कहा जाता है माइक्रो लीव्स. ठीक है, माइक्रो लीव्स. अब ये माइक्रो लीव्स जो है वो बहुत छोटे होते थे टूल्स, तो फिर उनको क्या किया जाता था, उनके साथ बोन के या वुड के हैंडल लगाए जाते थे, है ना. और उस तब जाकर के जैसे सॉ है, सिकल्स हैं, वो बनते थे. ठीक है, लेकिन पुराने वाले टूल्स भी बन रहे थे, जो जो ओल्ड स्टोन एज में जिस तरह के टूल्स होते थे, बड़े बड़े टूल्स, वो भी थे. और ये माइक्रोलिथ्स भी जो थे वो भी थे. दोनों तरह के टूल्स जो थे वो इस समय हमें देखने को मिलते हैं. और इसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेज आता है. नेक्स्ट स्टेज जो होता है वो 10,000 ईयर्स अगो स्टार्ट होता है और इसको हम कहते हैं नियोलिथिक पीरियड. ठीक है, नियोलिथिक पीरियड जो है ये कब से स्टार्ट हुआ, फ्रॉम 10,000 ईयर्स. और इसमें भी ये नियो जो है वो ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब है न्यू. लिथिक हो गया आपका स्टोन, न्यू स्टोन एज. ठीक है, इसी को हम कहते हैं नियोलिथिक पीरियड. एंड यहाँ पर हम देखते हैं कि नियोलिथिक पीरियड में बहुत सारे चेंजेस आते हैं. अभी हम लोग उसी को देखेंगे कि कैसे कैसे क्या चेंजेस आए मेसोलिथिक पीरियड में, एनवायरनमेंट में क्या चेंज आए और इस चेंज के कारण ह्यूमन के लाइफ्स में क्या चेंज आए, हम इसको अभी डिस्कस करेंगे. तो हम लोग ये देखेंगे कि आखिर क्या चेंजेस आए 12,000 ईयर्स अगो, जिसको हम मेसोलिथिक पीरियड कह रहे हैं, उस समय में क्या चेंजेस आए जिसके कारण कि ह्यूमन लाइफ में चेंज आना स्टार्ट होता है. चेंज जो आया वो यही आया कि क्लाइमेट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टेड टू चेंज. जैसे पहले बहुत ज़्यादा ठंडक हुआ करती थी, अब 12,000 ईयर्स अगो से चेंज ये आना शुरू हुआ कि वार्म होने लगा, क्लाइमेट में गर्माहट आने लगी. ठीक है, जिस समय की हम बात कर रहे हैं 12,000 ईयर्स का. द क्लाइमेट, क्लाइमेट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टेड टू बिकम वार्मर. अब अगर वर्ल्ड का क्लाइमेट वार्मर होगा तो उसका क्या असर होगा, उसका असर ये हुआ कि क्लाइमेट जब वार्म होना स्टार्ट होता है तो नए ग्रासलैंड्स डेवलप होते हैं. दिस लीड्स टू डेवलपमेंट ऑफ ग्रासलैंड. ठीक है, दिस लीड्स टू डेवलपमेंट ऑफ ग्रासलैंड्स. एंड जब ग्रासलैंड बढ़ेगा, ठीक है, देखो हर चीज एक साइकिल में होगा. ओके, इस एरो को मैं यहाँ पे बीच में लगाऊंगी कि जब जब एटमॉस्फेयर में गर्माहट आई
तो इस गर्माहट ने ग्रासलैंड को पैदा किया, ग्रास होने लगे। यू मस्ट सी कि जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो क्या होता है कि जो पौधे होते हैं उनका ग्रोथ रुक जाता है। बिकॉज ऑफ एक्सेसिव कोल्ड द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स इज प्रोहिबिटेड, रुक जाता है, ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है। तो जब बहुत ज़्यादा ठंडक थी तो ग्रास नहीं होते थे अर्थ पे। 12,000 साल पहले अगर हम देखें तो ग्रास नहीं होता था, लेकिन जब वार्म कंडीशंस धीरे धीरे अपने आप नेचुरली होना शुरू हुआ तो बिकॉज ऑफ दैट वार्म्थ व्हाट हैपेंड दैट ग्रास, घास जम गया धरती पर और इस तरह से ग्रासलैंड आ गया। ऑब्वियसली जब ग्रासलैंड इस तरह से डेवलप करेंगे तो इसका नतीजा क्या होगा? इसका नतीजा यही होगा कि जो ग्रास ईट करने वाले, ग्रास ग्रेजिंग जो एनिमल्स, जो ग्रास पे सर्वाइव करने वाले एनिमल्स हैं, उनका नंबर भी इंक्रीज होगा, इंक्रीज इन द नंबर ऑफ ग्रास ग्रेजिंग एनिमल्स। ठीक है, इसका क्या असर हुआ? इसका ये असर हुआ कि इंक्रीज इन द नंबर ऑफ ग्रास ग्रेजिंग एनिमल्स। ग्रास खाने वाले एनिमल्स के नंबर में बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि जब इनके नंबर में इंक्रीज होता है तो जो अभी तक इंसान जो अभी तक सिर्फ और सिर्फ हंटिंग कर रहा था और गैदरिंग कर रहा था, अब वो इन एनिमल्स को फॉलो करने लगता है क्योंकि इनकी नंबर बहुत बढ़ गई। पहले कम थे तो वो उनको सिर्फ यही चिंता थी कि कैसे इनको हंट करें और हम अपना सर्वाइव कर पाए। अब जब उनकी नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो उसको फॉलो करना स्टार्ट करते हैं, उसको वॉच करते हैं, उसको ऑब्जर्व करते हैं, उनके फूड हैबिट्स को देखते हैं कि वो क्या खाते हैं, कैसे रहते हैं, उनकी ब्रीडिंग की सीजन कब होती है, ब्रीडिंग का मतलब कब वो न्यू यंगर वंस को रिप्रोड्यूस करते हैं, कब उनका टाइम होता है जब वो यंगर वंस को प्रोड्यूस करते हैं। तो इस तरह से उनको जब वो ऑब्जर्व करते हैं तो उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें उन्हें पता चलती हैं। और इन सब से क्या हुआ कि जो इंसान था जो अभी तक सिर्फ और सिर्फ हंटिंग कर रहा था एनिमल्स के बारे में, सिर्फ यही था कि वो हंटर था, अब वो उन एनिमल्स को हर्डिंग और रियरिंग के बारे में सोचने लगा कि इन एनिमल्स को हम अपने पास रख सकते हैं, पाल सकते हैं, इनसे हम कुछ काम करवा सकते हैं, इनसे हम हेल्प ले सकते हैं। तो इस तरह से हर्डिंग और रियरिंग भी स्टार्टिंग होगी। सो दिस इंक्रीज इन द नंबर ऑफ ग्रास ग्रेजिंग एनिमल्स एक्चुअली लेड टू द स्टार्टिंग ऑफ हर्डिंग एंड रियरिंग ऑफ एनिमल्स। ओके, हर्डिंग एंड रियरिंग ऑफ एनिमल्स। ओके, तो अब वो हर्डिंग और रियरिंग की तरफ आगे बढ़ते हैं और फिशिंग भी इसी समय स्टार्ट होती है। वो टाइम है जब इंसान जो है वो फिशिंग भी करने लगता है। ठीक है, तो यहाँ पर इस चेंजिंग एनवायरनमेंट का ये इम्पैक्ट हो रहा है कि हमने इसको समझ लिया अच्छे से। अब हम आगे देखेंगे कि और क्या चेंजेस आए, किस तरह से इंसान जो था जो हंटर गैदरर था अब वो एक्चुअली वो फार्मर बन जाता है। कैसे बनता है? हम क्या देखते हैं कि बहुत सारे ग्रासलैंड डेवलप करते हैं बिकॉज ऑफ टेम्परेचर, चेंज इन द टेम्परेचर ऑफ द अर्थ, है ना। और इसी समय कुछ ऐसे भी ग्रास होते हैं जो कि ग्रेन बियर कर रहे थे, ग्रेन बियरिंग ग्रासेस, है ना। बहुत सारे ग्रेन बियरिंग ग्रासेस जो है वो नेचुरली ग्रो करते हैं
सब कॉन्टिनेंट के डिफरेंट पार्ट्स में, जैसे कि वीट है, बार्ली है, राइस है. एक्चुअली क्या होता है, वीट, बार्ली, राइस, ये सब ग्रास ही तो है, जिस ग्रास में ग्रेन्स भी होते हैं. दीज आर ग्रेन बियरिंग ग्रासेस. जो ग्रेन बियरिंग ग्रासेस थी वो अपने आप ग्रो करने लगती है, लाइक वीट, बार्ली, राइस. ठीक है, तो जो लोग थे, जो पीपल थे, मैन है, वुमेन है, चिल्ड्रन है, वो गैदर्ड तो थे ही. अब उन्होंने क्या वो देख रहे हैं कि कुछ ऐसे ग्रास हैं जिनमें कि ग्रेन्स, तो उन्होंने उन ग्रेन्स को कलेक्ट किया और ये भी देखा कि कैसे वो ग्रो करते हैं, कैसे वो राइप होते हैं. तो इन सब सारे प्रोसेस को वो देख रहे हैं, है ना, कैसे उनका वो बड़े हुए, कैसे वो राइप किए, है ना, फिर उसको उन्होंने कलेक्ट किया, उसको खाया. और साथ ही साथ ये भी देखा कि अगर यही ग्रेन जमीन में गिर जाता है तो फिर उससे एक नया पौधा, एक न्यू जो सैपलिंग है वो उससे आ जाता है. तो अब जब ये सब कुछ वो देख रहे तो उनको ये लगा कि वो इस तरह के जो प्लांट्स हैं उसको वो चाहे तो वो भी ग्रो कर सकते, और इस तरह से वो क्या बनते हैं, वो फार्मर बनने की स्टार्टिंग. तो जब ये ग्रेन बियरिंग ग्रासेस नेचुरली ग्रो करते हैं, जब मैन वुमेन उसको ऑब्जर्व करते हैं, उसको कलेक्ट करते हैं, उसका पूरे प्रोसेस को देखते हैं, तो वो ये समझ पाते हैं कि इन ग्रेन बियरिंग ग्रासेस को वो भी चाहे तो ग्रो कर सकते. और इसी समय लोग जो थे वो एनिमल्स को टेम करना भी स्टार्ट करते हैं, लाइक कुछ फूड उनके लिए वो छोड़ देते हैं, है ना, उनके अपने शेल्टर के पास में खाना. अगर जो आज भी हम अगर किसी भी एक एनिमल को दो दिन सिर्फ अगर आप किसी भी डॉगी को या काउ को खाना खिला दोगे, रोटी खिला दोगे, तो वो हर दिन जिस जगह पे आप उसको खिलाओगे वो हर दिन उस जगह पे आएगा. ये नेचुरली ये होती है ना, ये टेंडेंसी होती है, नेचुरल टेंडेंसी होती है कि जो एनिमल्स होते हैं, हम भी वही हैं. हर कोई जो है ना, खाना ही हमारा बेसिक सबसे पहला रिक्वायरमेंट होता है. तो जो इंसान था उसको ये समझ में आने लगा कि जो इस तरह के जो एनिमल्स हैं, अगर हम उनको खाना देंगे तो वो हमारी तरफ अट्रैक्ट होंगे और फिर हम उनको टेम कर सकते हैं. टेम करना मतलब उनको हम पालतू बना सकते हैं, है ना. तो इस तरह से इंसान ने धीरे धीरे एनिमल्स को पालतू बनाने का जो काम था वो स्टार्ट किया. जो तो पहला एनिमल था जिसको कि टेम किया गया वो डॉग्स के वाइल्ड एंसेस्टर्स थे. ठीक है, फर्स्ट एनिमल टू बी टेम्ड wild ancestors of dog. Dog के wild ancestors हैं, ठीक है. और बाद में हम क्या देखते हैं कि जो gentle animal थे,
जेंटल कहने का मतलब बहुत ज़्यादा जो खूंखार ना हो, जिनके नाखून बहुत नुकीले वाले ना हो, दांत बहुत नुकीले वाले ना हो, इस तरह के जो सॉफ्ट एनिमल थे, जो जेंटल एनिमल थे, वो एनिमल्स जो हैं लोग उस तरह के एनिमल्स को अपने पास बुलाने लगे, लाइक शीप है, गोट है, कैटल है, पिग है ना। तो इस तरह से इंसान जो है वो धीरे धीरे फार्मर और हर्डर बनना शुरू कर देता है। सो वी विल कंटिन्यू दिस डिस्कशन इन द नेक्स्ट क्लास।